आखिर ये जिराफ आपस में एक दूसरे से नेक फाइट क्यों करते हैं और इससे इन्हें फायदा क्या होता है? दरअसल जब कभी दो मेल जिराफ को एक ही औरत पसंद आ जाती है तो ऐसे में मामला सुलझाने के लिए पहले दोनों मेल एक दूसरे के पास खड़े होते हैं और फिर अपनी नेक से एक दूसरे को बजाने लगते हैं और मादा दूर खड़ी ये सब बड़े ध्यान से देख रही होती है। फिर एक दूसरे से लड़ते लड़ते या तो एक जिराफ हार मान लेता है या मारा जाता है और जीतने वाला मादा के पास जाता है, जहाँ दोनों के बीच यू नो व्हाट क्या क्या होता है।